फ्रीट 60-49 फंस गया है भाई। और ये 5 स्टार वाला बोल रहा है कि मैं इसको निकाल दूंगा। भाई नहीं निकलेगा बैक भाई। ट्रेक्टर बैक कहाँ निकलेगा भाई? मिट्टी देखो पीछे भाई। डबल बैक क्रॉस से टोचन डालेंगे तो निकल जाएगा। नहीं निकलेगा। ना सोई थी आगे टोचन डाल दिया। डोली को लोग काट दियो। लोग काट दियो। जेवड़ी खेल दो। ओ भाई टोचन कराएंगे। टोचन गालेंगे क्या है भाई? पीछे टोचन गालता है क्या तू इसके? ये बोल रहा है मैं निकाल दूंगा पीछे से। ये बोल रहा है कि मैं निकाल दूंगा पीछे से टोचन गाल के इसको। ये बोल रहा है कि मैं इसको टोचन पीछे से ना पीछे से टोचन वो डोली में डालकर पीछे से निकाल दूंगा। नहीं निकलेगा। निकाल देगा भैया। बात कर रहा है तो अभी देख ले। बात कोई कच्ची बात नहीं करती। नहीं निकला तो नहीं निकला यार। फिर क्या फायदा है? अब निकलेगा तो कैसे भी नहीं है। निकलेगा कैसे? क्यों नहीं निकलेगा? यहीं पर थोड़ी रहेगा ये। हाँ पीछे टोचन डालो। मतलब भाई ऐसे प्रीत है भाई। ये 65 हॉर्स पावर है ना? 60 है क्या? 60 हॉर्स पावर है शायद। नहीं निकलेगा। आगे टोचन डालने से पहले नहीं निकलेगा।
बैक निकले रहेगा। अभी कौन निकला है? अभी नहीं निकलेगा ये, नहीं निकलेगा, देख लेंगे। डोली खोल कर निकाला है भाई प्रीत को, बहुत ही मुश्किल से। ये देखो।